देशात एकीकडे नरेंद्र मोदी आहेत जे विकासाला सोबत घेऊन देशाला प्रगतीपथावर नेत आहेत तर दुसरीकडे इंडी आघाडी आहे जी घराणेशाही आणि भ्रष्टाचारांना वाचवत आहे अशी टीका भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा यांनी केली बुलडाणा इथं महायुतीचे उमेदवार प्रतापराव जाधव यांच्या प्रचारसभेत ते आज बोलत होते पंतप्रधान मोदी भ्रष्टाचाराविरुद्ध मोहीम राबवत असल्याचं नड्डा यांनी सांगितलं या चुनाव मोदी जी के नेतृत्व में भारत को 2024 के बाद दो तक विकसित भारत बनाने का संकल्प है उसका चुनाव है इसको हमको ध्यान में रखना है प्रधानमंत्री जी ने भारत की राजनीति की परिभाषा बदल दी है भारत की राजनीति का तौर तरीका बदल दिया है भारत की राजनीति के चलने का रास्ता बदल दिया है और भारत की राजनीति में जिसे कहा जाए कि एक परिवर्तन लाया है पहले की राजनीति क्या होती थी लोगों को चुनाव में अच्छे सब्ज दिखाओ अच्छे नारे लगाओ अच्छे तरीके से लोग लुभावने वाले वायदे करो और बाद में भूल जाओ लेकिन मोदी जी के आने के बाद भारत की राजनीति वोटर के प्रति जिम्मेदारी की राजनीति हो गई वोट बैंक की राजनीति की जगह पर एकाउंटेबिलिटी की राजनीति हो गई वोट बैंक की राजनीति की जगह पर रिपोर्ट कार्ड की राजनीति हो गई और वोट बैंक की राजनीति से निकल करके विकासवाद की राजनीति हो गई विकास के ऊपर हम चल पड़े गरीब वंचित शोषित दलित युवा महिला शेतकरी यांचं जीवन सुखकर करण्यासाठी पंतप्रधानांनी विविध योजना राबवल्या आहेत हर घर जल उज्ज्वला गॅस योजना आदींच्या माध्यमातून महिलांचं सक्षमीकरण झाल्याचं नड्डा म्हणाले आयुष्यमान भारत योजनेअंतर्गत गरीब आणि गरजू व्यक्तींना माफक दरात उपचार उपलब्ध झाले आहेत असंही त्यांनी सांगितलं